हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एक्स्ट्रा नॉलेज फॉर एजुकेशन। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे पशु पक्षियों की आवाज़ व्यक्त करने वाले शब्द। क्योंकि जो पशु पक्षी की आवाज़ हैं, कुछ ऐसे पशु हैं जो डोमेस्टिक हैं जिनकी आवाज़ सुन रखी हैं, और बहुत सारे ऐसे पक्षी हैं जो गांव में रहते हैं या बस्ती के आसपास रहते हैं, उनकी आवाज़ आपने सुन रखी हैं। परंतु बहुत से ऐसे पशु या पक्षी हैं जो जंगलों में रहते हैं और उनकी आवाज़ किस तरीके की होती है उसका पता आपको नहीं है। तो फ्रेंड्स, हम डोमेस्टिक और वाइल्ड सभी प्रकार के पशु और पक्षियों की आवाज़ का डिस्कस इस वीडियो में करेंगे। सो फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लास्ट तक देखिए, क्योंकि ये वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट है। क्योंकि आजकल कई एग्जामिनेशन में पशु पक्षियों की आवाज़ से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। शुरू करते हैं। आवाज़ पहला है एप्स। एप्स कहते हैं बानर को या बंदर को या कपी को। इसकी जो आवाज़ है उसे कहते हैं जिबर, मीन्स बड़बड़ाना। जो बानर की आवाज़ होती है उसको बड़बड़ाना कहते हैं। नेक्स्ट है आस। आस मीन्स गधा। गधे की जो आवाज़ है उसे कहते हैं ब्रे, मीन्स रेंकना। नेक्स्ट है बियर, मीन्स भालू। भालू की जो आवाज़ है उसको कहते हैं ग्राउल, मीन्स गुर्राना। नेक्स्ट है बीज, मधुमक्खियाँ। मधुमक्खियों की जो आवाज़ होती है उसे कहते हैं बुज या हम, मीन्स भिन भिनाना। क्योंकि जो मधुमक्खी होती हैं वे भिन भिनाती हैं। नेक्स्ट है बर्ड्स, BIRDS। बर्ड्स मीन्स पक्षी। जो पक्षी होते हैं उनकी आवाज़ को कहते हैं चिरिप या ट्विटर, मीन्स चहचाना। नेक्स्ट है बीटलेस, मीन्स मोगरी। इसकी आवाज़ को कहते हैं ड्रोन, मीन्स बिन बिनाना, क्योंकि ये भी बिन बिनाती हैं। नेक्स्ट है बुल। बुल मीन्स बैल या सांड। इसकी आवाज़ को कहते हैं बिलो, मीन्स डकराना या रंभाना। नेक्स्ट है कैमिल। कैमिल्स मीन्स ऊँट। ऊँट की आवाज़ को कहते हैं ग्रंट, मीन्स घुर घुर करना। नेक्स्ट है कैट्स, मीन्स बिल्लियाँ। बिल्लियों की आवाज़ को कहते हैं म्यू, क्योंकि ये म्याऊं म्याऊं करती हैं। नेक्स्ट है क्रिकेट्स, मीन्स झिंगुर। झिंगुर की आवाज़ को कहते हैं चिरिप या चहचाना। नेक्स्ट है कोक। कोक मीन्स मुर्गा। मुर्गा की आवाज़ को कहते हैं क्रो। क्रो मीन्स बाग देना। नेक्स्ट है काऊ। काऊ मीन्स गाय। गाय की आवाज़ को कहते हैं बिलो, मीन्स रंभाना। क्योंकि जो गाय होती हैं ये एक डोमेस्टिक एनिमल है और ये रंभाते हैं। नेक्स्ट है क्रो। क्रो मीन्स कौवा। कौवे की आवाज़ को कहते हैं काऊ, क्योंकि कौवे काऊ काऊ करते हैं। नेक्स्ट है डॉग्स, मीन्स कुत्ता। जो डॉग्स होते हैं ये इनकी आवाज़ को कहते हैं बार्क। बार्क मीन्स होता है भौंकना, क्योंकि कुत्ते भौंकते हैं। नेक्स्ट है डक्स, मीन्स बत्तख। बत्तख की आवाज़ को कहते हैं क्वेक, कौं कौं करना। नेक्स्ट है ईगल। ईगल मीन्स चील या गरुड़। इसकी आवाज़ को कहते हैं स्क्रीम। स्क्रीम मीन्स होता है चिल्लाना। नेक्स्ट है एलिफेंट। एलिफेंट्स मीन्स हाथी। हाथी की जो आवाज़ है उसको अंग्रेजी में कहते हैं ट्रम्प्ट, मीन्स चिंघाड़ना, क्योंकि हाथी चिंघाड़ते हैं, उसकी आवाज़ को चिंघाड़ना कहते हैं। नेक्स्ट है फ्लाइज, मीन्स मक्खी। मक्खी की आवाज़ को कहते हैं बुज या हम, क्योंकि मक्खियाँ भी बिन बिनाती हैं। नेक्स्ट है फोक्स। फोक्स मीन्स लोमड़ी। लोमड़ी की आवाज़ को कहते हैं येल। येल मीन्स होता है चिल्लाना। नेक्स्ट है फ्रॉक्स। फ्रॉक्स मीन्स मेंढक। मेंढक की जो आवाज़ है उसको कहते हैं क्रोक। क्रोक मीन्स होता है टरटराना। नेक्स्ट है गीस। गीस कहते हैं हंस को। हंस की आवाज़ को कहते हैं कैकल। कैकल मीन्स होता है कुड़कुड़ाना। नेक्स्ट है गोट। गोट मीन्स होता है बकरी,
और बकरी की आवाज़ जो होती है उसको बोलते हैं ब्लीट। ब्लीट मीन्स होता है मिमियाना। नेक्स्ट है हॉक्स। हॉक्स मीन्स होता है बाज। बाज की आवाज़ को कहते हैं स्क्रीम। स्क्रीम मीन्स होता है चिंगाड़ना। नेक्स्ट है हेंस। हेंस मीन्स मुर्गी। मुर्गी की आवाज़ को कहते हैं कैकेल या क्लक मीन्स कुड़कुड़ाना। नेक्स्ट है हॉर्स। हॉर्स मीन्स होता है घोड़ा। और घोड़े की आवाज़ को कहते हैं ने। ने मीन्स हिनहिनाना। नेक्स्ट है जैकाल्स। जैकाल्स मीन्स होता है गीदड़ या सियार। इसकी आवाज़ को कहते हैं हॉल मीन्स गुर्राना। नेक्स्ट है काइट्स। काइट्स मीन्स होता है चील। और चील की आवाज़ को कहते हैं स्क्रीम। स्क्रीम्स मीन्स होता है कूकना या कूक। नेक्स्ट है लैम्स। लैम्स मीन्स होता है मेमना। और मेमने की आवाज़ को कहते हैं ब्लीट। ब्लीट मीन्स होता है मिमियाना। नेक्स्ट है लार्क्स। लार्क्स मीन्स होता है भरत पक्षी। और इसकी आवाज़ को कहते हैं सिंग। सिंग मीन्स होता है गाना, क्योंकि इन पक्षियों की आवाज़ जो है गाने जैसी होती है। नेक्स्ट है लोयंस। लोयंस मीन्स होता है सिंह या शेर। और शेर की आवाज़ को कहते हैं रोयर। रोयर मीन्स होता है दहाड़ना। नेक्स्ट है माइस या रैट मीन्स चूहा। चूहे की आवाज़ को कहते हैं स्क्वैक। स्क्वैक मीन्स होता है किकियाना। नेक्स्ट है मंकीज। मंकीज मीन्स होता है बंदर। बंदर की आवाज़ को कहते हैं चैटर या जिबर मीन्स बड़बड़ाना या खों खों करना। नेक्स्ट है नाइटेंगल्स। नाइटेंगल्स मीन्स होता है बुलबुल। और बुलबुल की आवाज़ को कहते हैं सिंग मीन्स गाना, क्योंकि जो बुलबुल की आवाज़ होती है वो भी गाने की तरह होती है। नेक्स्ट है आउल्स। आउल्स मीन्स होता है उल्लू। और उल्लू की जो आवाज़ होती है उसको बोलते हैं हूट। हूट मीन्स होता है हू हू करना। नेक्स्ट है ओक्सन या ओक्स। ओक्स मीन्स होता है बैल। और बैलों की जो आवाज़ होती है उसको बोलते हैं बिलो या लो। लो मीन्स डकराना या रंभाना। पैरट। पैरट मीन्स होता है तोता। और जो तोते की आवाज़ होती है उसको कहते हैं टॉक। टॉक मीन्स होता है बात करना। नेक्स्ट है पिक्स। पिक्स मीन्स होता है सुअर। और सुअर की आवाज़ को बोलते हैं ग्रंट। ग्रंट मीन्स होता है गुरगुर करना। नेक्स्ट है पिजन्स। पिजन्स मीन्स होता है कबूतर। कबूतर की आवाज़ को बोलते हैं कू। कू मीन्स होता है गुटरगू करना। नेक्स्ट है पपीज। पपीज कहते हैं कुत्ते के पिल्ले को या कुत्ते के बच्चे को। इसकी जो आवाज़ होती है उसको बोलते हैं येल्प। येल्प मीन्स होता है भौंकना। नेक्स्ट है शीप। शीप मीन्स होता है भेड़। और भेड़ की आवाज़ को बोलते हैं ब्लीट। ब्लीट मीन्स होता है मिमियाना। नेक्स्ट है स्नेक्स या सरपेंट्स मीन्स होता है सांप। और जो सांप की आवाज़ होती है उसको बोलते हैं हिस या फुफकारना। नेक्स्ट है स्पैरोज। स्पैरोज मीन्स होता है गोरैया। गोरैया की जो आवाज़ होती है उसको बोलते हैं चिरिप। चिरिप मीन्स होता है चहचाना। नेक्स्ट है स्क्विरल। स्क्विरल्स मीन्स होता है गिलहरी। गिलहरी की आवाज़ को कहते हैं स्क्वैक। स्क्वैक मीन्स होता है चू चू करना। नेक्स्ट है स्वैलोज। स्वैलोज कहते हैं अबाबिल को। अबाबिल की आवाज़ को कहते हैं ट्विटर। ट्विटर मीन्स होता है चहचाना। नेक्स्ट है स्वान्स। स्वान्स कहते हैं हंस को। और हंस की आवाज़ को कहते हैं क्राई। क्राई मीन्स होता है रोना, क्योंकि इसकी आवाज़ रोने जैसी होती है। नेक्स्ट है टाइगर। टाइगर कहते हैं बाघ को या चीते को। इसकी जो आवाज़ होती है वो होती है रोयर या ग्राउल, यानी दहाड़ना या गुर्राना। नेक्स्ट होता है वल्चर्स। वल्चर कहते हैं गिद्ध को। और गिद्ध की जो आवाज़ होती है उसे कहते हैं स्क्रीम। स्क्रीम मीन्स होता है चीखना, क्योंकि जो गिद्ध होते हैं ये इनकी आवाज़ चीखने जैसी होती है। फ्रेंड्स, वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए व अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, तथा जो फ्रेंड्स चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए,
ताकि आगे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। थैंक यू ऑल ऑफ यू। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।